दोस्तों यदि ताकत के मामले में सॉलिड बॉडी का मुकाबला पवन साहू से करा दिया जाए तब इन दोनों में कौन जीतेगा, चलो देखते हैं। सबसे पहले पवन साहू जो सुबह उठकर देसी खाना खाकर 5 से 6 घंटा वर्कआउट करते हैं। वहीं पर सॉलिड बॉडी जो सुबह उठकर 2 पैक मारकर घुटने के बल एक्सरसाइज करता है। जहां पवन साहू अपनी ताकत से एक बाइक को उठा लेते हैं, वहीं पर सॉलिड बॉडी जो ट्रैक्टर की एक साइड को उठा लेता है और अपनी ताकत से एक कार को खींच लेता है। जहाँ पवन साहू के बॉडी पर 6 पैक है तो वहीं पर सॉलिड बॉडी के पूरे शरीर पर पैक बना हुआ है और सॉलिड बॉडी सभी बॉडी बिल्डर को धमकी देता है। वहीं पर पवन साहू जो गरीब लोगों में खाना बांटकर उनकी मदद करते हैं। तो यार पवन साहू के लिए 1 लाइक तो बनता है।